ਜੇ ਉਧਰ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਐਮਐਸਪੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇਤਾ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖੈਰਾ ਦਾ ਵੱਡਾ ਬਿਆਨ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੋ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਲੀਡਰ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖੈਰਾ ਨੇ ਐਮਐਸਪੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੋਲਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਕੋਰਾ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਬਹੁਤ ਨਾਜ਼ੁਕ ਹਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਤੇ ਵੱਡੇ ਕਰਜ਼ੇ ਹੇਠ ਦੱਬਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਭਾਜਪਾ ਨੇ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ कि अभी किसान की आमदन डबल करा परंतु हूँ जो एम एस पी केंद्र ने दी है उस बीजेपी का चेहरा जड़ा बेनकाब हो गया देखिए ये जो एम एस पी की है इनक्रीज ये एक किस्म का मजाक किया है आप अच्छी तरह समझो कि देश का किसान इस वक्त बहुत नाजुक हालात में है बहुत बड़े कर्जे में है और बहुत आत्महत्याएं देश भर में हो रही हैं और ये जो इन्होंने पेडी की एमएसपी इंक्रीज की है हंड्रेड एंड सम रुपीस वो अगर परसेंटेज कैलकुलेट करें तो साढ़े पाँच परसेंट बनती है पिछली एमएसपी के मुकाबले के ऊपर जो कि बहुत मिनिमल है और एक मजाक है किसान के साथ क्योंकि बीजेपी खुद ही बोलती थी आज से दस साल पहले जब दो में इन्होंने सरकार बनाई कि हम किसानों की आमदन डबल करेंगे और आज एमएसपी एस साढ़े पाँच परसेंट इनक्रीज़ करके बीजेपी ने अपना किसान और खेत मजदूर विरोधी चेहरा बेनकाब कर लिया एक तरफ ये बोलते थे कि हम स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट लागू करेंगे उसके हिसाब से C2 प्लस प्रॉफिट ऑन एमएसपी अगर ये तय की जाए तो आज पैडी की एमएसपी जो है वो इकतीस सौ रुपए होनी चाहिए जबकि है तेईस सौ रुपए है आठ सौ रुपए कम एमएसपी दे करके बीजेपी ने पंजाब देश और पंजाब के किसानों के साथ बहुत बड़ा धोखा किया है हमारी ऑल इंडिया किसान कांग्रेस की मांग है कि इसको इंक्रीज करके कम से कम जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो इस तरह की होनी चाहिए जिससे किसान संतुष्ट हो सके और हमारी मांग यही रहेगी कि जो स्वामीनाथन कमेटी के रिपोर्ट रिकमेंडेशन के हिसाब से बीजेपी ने प्रॉमिस किया था सी टू प्लस फिफ्टी परसेंट ऑन दी ऑन दी एंटायर इनपुट्स ऑफ द एग्रीकल्चर सेक्टर तब एमएसपी तय की जाएगी वो एमएसपी हम मांग करते हैं बीजेपी के साथ पहली बात तो पंजाब तो पहले ही पानी का बहुत सफ़र कर रहा है हमारा तो जो रिवर वाटर्स हैं उसने उसके ऊपर राजस्थान ने डाका मारा है हरियाणा ने डाका मारा है हमारा शेयर तो दिल्ली में भी जा रहा है तो ये हरियाणा में इनके जो मेंबर पार्लियामेंट बने हैं ये हरियाणा में क्यों नहीं बोलते उठ उठ करके उनसे बात करें और मैंने बहुत सारे सोशल मीडिया के ऊपर वीडियोस देखे जहां पर जो सप्लाई लाइंस हैं वाटर वर्क्स की सारी दिल्ली में वो बहुत बड़े पैमाने पर लीक हैं पिछले दस साल से इतनी इतनी ज़्यादा लीकेज है कि वहां पर नीचे पॉन्ड्स बने लोग वहां पर कपड़े धो रहे हैं नहाते हैं रोज़ उठ करके तो जो सरकार अब बोल रही कि पानी की शॉर्टेज पहले अपनी लीकेज तो प्लग इन करते और अगर आप, आप पानी की बात है तो आप बोलते हैं कि दिल्ली तो बहुत अमीर स्टेट है तो फिर रॉयल्टी से पानी ले लें ले आप हिमाचल से ले लें ले ले और हरियाणा से ले लें ले। और हमारे पानी की भी रॉयल्टी दी जाए पंजाब की हम तो ये मांग करें